कीड़ा यहाँ पे घर बना लिया है अपना, इसलिए ये मशीन वाइब्रेट कर रहा है बहुत ज़्यादा। तो इसे अभी साफ़ कर देंगे तो ये हिलना बंद हो जाएगा। इतनी गर्मी में इस गर्मी के लिए ये कीड़ा अपना घर यहीं पे बना लिया है, सोचा ठंडा आएगा इससे। और इसके वजह से कस्टमर को परेशानी हो रही थी। अभी चालू किया है, देखते हैं। देखिए अब ये चालू हो गया है, अब हिल नहीं रहा है, कोई साउंड भी नहीं आ रहा है इससे। एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, इतना दूर आना पड़ा इसके लिए।